Hello, ma'am. Hello. Are you ready for rapid fire round? Yes. Okay. First, Cucumber and lemon sunscreen or hydration, what's more important? is more important क्योंकि अगर आपका हाइड्रेशन अच्छा है तो यूवी रेज जो है वो आपको इम्पैक्ट नहीं करेंगे. One myth about summer diet. जनरली लोगों को लगता है आइसक्रीम और जो कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं वो कूलिंग नेचर के होते हैं और आपको कूल रखते हैं, बट ऐसा नहीं है. आपको ज़्यादा आपकी हीट बढ़ती है वो सब चीज़ें लेने से. तो जो नेचुरल कूलिंग चीज़ें हैं जैसे कि कोकोनट वाटर, लेमन वाटर, वो आपको ज़्यादा लेना चाहिए. Salad, raw or steamed in summer. Your go-to summer breakfast. ओवरनाइट ओट्स. AC all day or fan plus natural cooling. एसी समटाइम्स, बट ज़्यादा हमें फ़ैन या नेचुरल बाहर ग्रीनरी में रहना चाहिए. Clay pot water or fridge water. पोस्ट क्ले पॉट. Summer detox drink you love. मिंट, लेमन एंड क्यूकम्बर डिटॉक्स ड्रिंक. Thank you, ma'am. थैंक यू.